मोतिहारी के तिरकौलिया चौक पे बुलडोजर बाबा का हमला हो गया है चालू। सरकारी जमीन पे दुकान बनाइएगा तो सरकार तोड़बे न करेगा भैया। अब मुंह चोखा जैसा बनाइए या मुंह बनाइए आलू। भैया सरकारी जमीन पे घर बनाए हैं, मकान बनाए हैं या बनाए हैं दुकान, तो आप रहिएगा सावधान, काहे कि सरकार अपना जमीन वापस लेगी। चाहे आप कितनों पैरवी लगाइए, चाहे आप लगा लीजिए कितनों अपना पहचान।